नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिमाचल लर्नर्स हब में। तारीख है आज की 19 फरवरी और आज एक नई नोटिफिकेशन आई है JIT पोस्ट कोड 817 के टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड। नोटिफिकेशन ये है कि 4 फरवरी 2022 को हैवी स्नोफॉल था, जिसकी वजह से कई बच्चे टाइपिंग टेस्ट नहीं दे पाए थे, तो उनका टाइपिंग टेस्ट रीशेड्यूल हो गया था। रीशेड्यूल हुआ था ये 24 फरवरी के लिए, बट ड्यू टू सम रीज़न अब ये टेस्ट 24 फरवरी को नहीं होगा। ये फिर से रीशेड्यूल होके हो गया है 2 मार्च को। तो अब ये आपका टाइपिंग टेस्ट होगा 2 मार्च को। और अगर इसमें आपके एडमिट कार्ड की बात करें तो एडमिट कार्ड सेम ही रहेगा, मतलब इसमें कोई नया एडमिट कार्ड नहीं जनरेट होगा जिसमें कि आपको 2 मार्च देखने को मिले। तो ओल्ड एडमिट कार्ड पे आप अपना टेस्ट दे सकते हो। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल।